हेलो एंड वेलकम टू जागरण हाई टेक। मेरा नाम है अंकित दुबे और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं इन्फिनिक्स Zero 8i की अनबॉक्सिंग। इस पूरी वीडियो में हम जानेंगे कि इस स्मार्टफोन के डब्बे में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं स्मार्टफोन के साथ, और साथ ही इसके स्पेसिफिकेशंस क्या हैं उन पर एक नज़र डालेंगे, और हम इस स्मार्टफोन को लेकर जो हमारे फर्स्ट इंप्रेशंस है उसके बारे में भी हम इस पूरी वीडियो में आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको क्या करना है, जागरण हाई टेक को सब्सक्राइब करना है और वो बेल आइकॉन को भी प्रेस करना है। साथ ही अगर आपके कुछ सवाल हो या आप कुछ पूछना चाहते हैं, आपको लगता है कि हम YouTube में आपका जवाब नहीं दे पा रहे हैं, तो आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो शुरुआत हम इन्फिनिक्स Zero 8i के डब्बे से करते हैं। तो यहाँ पर आपको सिल्वर और ग्रे फिनिश देखने को मिलती है। 8 ये जो इसका 8 का जो ग्राफिक है ये यहाँ पर काफ़ी यूनिक इसमें बनाया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। Zero 8i यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है, इन्फिनिक्स आपको ऊपर मिल जाता है। साइड में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर भी आपको Zero 8i लिखा हुआ मिल जाता है, और पीछे की तरफ ये जो स्पेसिफिकेशंस जो चार्ट होता है यहाँ पर पूरा ब्लैक कलर दिया गया है और यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस लिखी गई है। साथ ही यहाँ पर आपको एक चीज़ और देखने को मिलती है, मेड इन इंडिया, यानी कि ये स्मार्टफोन भारत में ही पूरी तरह बनाया गया है, जिसके चलते इसकी जो कीमतें हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा आकर्षक है। और तो हम शुरुआत कर लेते हैं इन्फिनिक्स Zero 8i की अनबॉक्सिंग से पहले इसकी जो पैकिंग है उसे हम खोल लेते हैं और देखते हैं फिर उसके बाद इसके बॉक्स है उसमें क्या कुछ हमें चीज़ें देखने को मिलती हैं, यानी कि क्या क्या आपको इक्विपमेंट्स हैं जो इसमें आपको देखने को मिलते हैं। तो फाइनली इन्फिनिक्स Zero 8i की अनबॉक्सिंग करते हैं। तो बॉक्स को खोलने के बाद सबसे पहले ऊपर की तरफ आपको देखने को मिलता है स्मार्टफोन। जी हाँ, और स्मार्टफोन के ऊपर ये आपको मिलती है स्क्रीन इन्फॉर्मेशन और बैटरी इन्फॉर्मेशन, प्रोसेसर की इन्फॉर्मेशन, जिसमें आपको लिखा हुआ मिल जाता है 6.85 FHD प्लस 90 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले, हीलियो G90T प्रोसेसर, 8GB प्लस 128GB, जो कि ये वेरिएंट है और ये एक ही वेरिएंट है जो कंपनी ने इसे उतारा है। और साथ ही इसमें 4500 mAh की बैटरी दी गई है, जो कि 33 वॉट सुपर चार्ज सपोर्ट के साथ आता है। तो Zero 8i को हमने ऑन कर दिया है और ये सेटअप होने में थोड़ा सा टाइम लेगा, तो पहले इसका थोड़ा सा सेटअप कर देते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास कौन सा कलर मौजूद है इसके। और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये पीछे की तरफ हमें जो मिला है सिल्वर डायमंड कलर, और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, काफ़ी शाइनी लग रहा है, और पीछे से इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा आकर्षक भी लग रहा है। पीछे की तरफ आपको क्वाड कैमरा मिलता है, 48 मेगापिक्सल का AI क्वाड कैमरा है, और ये जो LED फ्लैश है ये आपको नीचे की तरफ मिलती है। 4 कैमरे आपको यहाँ ऐसे मिलते हैं, और साथ ही अगर आप इसकी जो स्क्रीन है इसमें अगर आप देख रहे हो तो आपको फ्रंट में आपको 2 सेल्फी कैमरे मिलते हैं, डुअल पंच होल डिस्प्ले है, और जो इसका स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो 90% से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो अब ये फ़ोन को हम साइड में रख देते हैं और देखते हैं कि डब्बे के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। तो इसमें आपको चार्जर मिलता है, जैसा कि बताया आपको 33 वॉट का सुपर चार्जर है ये, और इसमें चार्जर पे भी अच्छा खासा लिखा हुआ है X चार्ज, यानी कि ये साइन जो है ये दर्शाता है कि ये एक फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। इसके अलावा कंपनी ने इसमें अगर अंदर की तरफ देखते हैं तो इसमें एक सिलिकॉन कवर भी देखने को मिलता है, और थोड़े बहुत ये मैनुअल्स हैं जो फ़ोन के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी देते हैं। तो ये चीज़ें आपको इसमें मिलती हैं। इसके साथ ही आपको इसमें एक स्क्रीन गार्ड भी देखने को मिलता है जो आप अपने स्मार्टफोन पर लगाकर यूज़ कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो इस स्मार्टफोन के अंदर मिलती हैं। फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो ये अब स्मार्टफोन जो है इसमें पूरी तरह से ये ऑन हो चुका है, और हम इसके फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। खासकर इसकी जो स्क्रीन है इसका व्यूइंग एक्सपीरियंस काफ़ी बेहतरीन मुझे मिल रहा है देखने में। और साथ ही अगर हम पीछे की तरफ देखते हैं तो पीछे की तरफ ये जो कैमरा सेटअप है, जैसा कि मैंने पहले बताया, ये काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है। सिल्वर डायमंड कलर में है, तो ये भी आपको कलर वेरिएंट काफ़ी बेहतरीन मिलता है। साइड पैनल्स में अगर आप देखते हैं तो राइट साइड में आपको लॉक करने का और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो आपको मिलता है। वॉल्यूम के जो बटन्स हैं वो आपको यहाँ मिलते हैं, और साथ ही नीचे की तरफ अगर आप देखते हो तो आपको ये जो C पोर्ट चार्जर है उसका जो स्लॉट है वो आपको मिलता है। 3.5 mm का जैक मिलता है, और यहाँ पर आपको स्पीकर्स मिलते हैं। और लेफ़्ट साइड में अगर आप देखते हो तो यहाँ पर आपको सिम कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाता है।
इस फ़ोन को पकड़ना काफ़ी आसान है, भले ही इसका जो स्क्रीन साइज़ है ये अपने कंपिटिटर्स के मुकाबले थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा हैंडी है। और सबसे अच्छा जो मुझे इस स्मार्टफोन में अभी तक लगा है वो इसकी स्क्रीन है। इन्फिनिक्स Zero 8i को हम बाद में चलाकर तो दिखाएंगे ही और बताएंगे कि ये स्मार्टफोन की जो परफॉर्मेंस है वो कैसी है। अगर आप इसमें देखते हैं तो यहाँ पर जैसे अगर आप फ्रंट कैमरे में फोकस करते हैं तो यहाँ पर एक लाइट जलती है, जो कि काफ़ी इसमें अच्छा लगता है और एक अलग सा यूनिक पोजीशनिंग देता है। अगर आप यहाँ देख रहे हो, जैसे मैंने बैक कैमरे से फ्रंट कैमरे में इसे स्विच किया है तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये जो लाइट है ये काफ़ी बेहतरीन लगती है। तो जैसे कि हम कैमरे की बात कर रहे हैं तो रियर में अगर हम कैमरे की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का AI क्वाड रियर कैमरा है और इसमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस है और साथ ही जो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी इसमें मिलता है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर लेंस और AI लेंस के साथ क्वाड LED फ्लैश भी आपको इसमें मिलता है। इसके साथ ही अगर हम 8 मेगापिक्सल जो अल्ट्रा वाइड लेंस है ना, उसकी अगर हम बात करें तो वो वाइड एंगल लेंस है, अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और ये 119 डिग्री में फ़ोटोज़ को कैप्चर करने में मदद करता है। लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ और आपने फर्स्ट इंप्रेशन दे रहा हूँ कि किस तरीके से हैं और जो इसके स्पेसिफिकेशंस हैं वो बता रहा हूँ। फ़ोन चलने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो इसका जब हम रिव्यू करेंगे तब डिटेल में बात करेंगे कि इसके कैमरे क्वालिटी कैसी है, वीडियो क्वालिटी कैसी है, परफॉर्मेंस कैसी है, गेम खेल कर देखेंगे और बताएंगे कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें और देखने को मिलती हैं। तो ये तो था मेरा फर्स्ट इंप्रेशन अबाउट इन्फिनिक्स Zero 8i। तो यहाँ जैसे कि आप देख रहे हैं ये स्मार्टफोन अगर पीछे की तरफ अगर आप इसे विदाउट कवर यूज़ करेंगे तो आपके जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो इसके बॉडी पैनल्स पर यानी कि बैक पैनल्स पर छप जाएंगे, जो कि काफ़ी अजीब लगते हैं। लेकिन आप अगर इसे कवर के साथ यूज़ करते हैं तो आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। काफ़ी ज़्यादा हैंडी है और काफ़ी प्यारा ये फ़ोन लग रहा है। और भारतीय बाज़ार में अगर हम इसके मुकाबले की बात करें तो इसका जो मुकाबला है वो Realme 7 और Realme Narzo 20 Pro से है, जो कि सबसे बड़ा मुकाबला माना जाएगा। तो दोस्तों ये तो थी Infinix Zero 8i की अनबॉक्सिंग और मेरे फर्स्ट इंप्रेशन, और आप भी ज़रूर बताइएगा कि आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा। लेकिन इस स्मार्टफोन का रिव्यू भी आपके लिए ज़रूर जल्द ही जागरण हाईटेक पर आएगा। लेकिन इससे पहले कंपनी का दावा है इसकी बैटरी को लेकर कि ये स्मार्टफोन 32 घंटे तक म्यूज़िक प्लेबैक टाइम दे सकता है, 10 घंटे तक आप इसमें वीडियो देख सकते हैं और 49 आवर्स तक ये आपको 4G टॉक टाइम दे सकता है। साथ ही साथ आप इसमें करीब 12 घंटे तक वेब सर्फिंग कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसमें आप कर सकते हैं। 32 दिन तक आपको स्टैंड बाय बैकअप भी मिलता है और साथ ही अगर आप इसमें गेमिंग खेल रहे हैं यानी कि गेम खेल रहे हैं तो लगातार 6.5 घंटे तक आप इसमें वीडियो गेम खेल सकते हैं। तो ये तो कंपनी दावा कर रही है इसकी बैटरी को लेकर, और इस दावे में कितनी सच्चाई है वो आपको इसके डिटेल्ड रिव्यू में जल्द ही पता चलेगा। तो देखते रहिए जागरण हाईटेक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।